बाप के नंबर वेलकम दोस्तों, आपका स्वागत है। तो ये वीडियो आपने देखा, इसमें आप देख सकते हैं कि 3 मुस्लिम बच्चों पर किस तरह से अत्याचार किया जा रहा है और उन्हें मारा जा रहा है, उन्हें पीटा जा रहा है। ये असली पहचान है एक जानवर की। हाँ, जो जानवर होते हैं ना, जानवर किस्म के लोग जो अंधभक्त होते हैं और जिनकी जहनियत इतनी खराब हो चुकी होती है, उन्हें पता नहीं होता इंसान और जानवर में फर्क क्या होता है। इन्हें धर्म के बारे में भी कोई ज्ञान नहीं है, धर्म के बारे में कुछ नहीं जानते हैं। ये सिर्फ आवारा घूमने वाले लफंगे, आवारा घूमने वाले, सड़कों पर जानवर जैसे होते हैं ना, उस टाइप के ये लोग हैं। इस बंदे की हरकत है, इसकी एज जितनी ज्यादा नहीं है, इसकी उम्र भी तकरीबन 15-16 साल होगी, लेकिन इसने जो हरकत की है और वो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी है, उससे पता चलता है कि इन लोगों की जहनियत कितनी गिर चुकी है। इनके अंदर मानसिकता जो है उसे कितना बदल दिया गया है। हाँ, इनकी असली औकात ये है कि किसी भी एक मासूम को पकड़ते हैं, बच्चों को पकड़ लेते हैं, किसी एक बंदे को पकड़ लेते हैं और 10, 15, 20 लोग उसे इकट्ठा करके होकर मारते हैं, पीटते हैं, जबरदस्ती उससे जय श्री राम के नारे लगवाते हैं। बहुत सी बार ऐसे लोगों को देखा गया है। पहले वीडियो बनाते हैं, उसके बाद उसे सोशल मीडिया पर डालते हैं, वायरल करते हैं, और जब भी वीडियो सब लोगों के सामने आती है, पुलिस उसे लेकर एक्शन लेता है, फिर ये लोग माफी मांगते हैं। फिर इन लोगों की अकल ठिकाने आ जाती है। इसके सामने वैसा ही कुछ होने वाला है। ये वीडियो महाराष्ट्र का है, रतलाम का है, और उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल्स आपको बता दूं। इसमें रतलाम के एक वकील इमरान, उन्होंने कहा है कि वीडियो में आप साफ देख सकते हैं। हाँ, 3 नाबालिग बच्चे हैं जो अमृत सागर पुराने, यानी वहां का कोई एक सागर है, एक तालाब है जिसके पास बगीचे में ये लोग खेल रहे थे। ये 3 बच्चे हैं, ये खेल रहे थे, वहां पर ये लोग आते हैं, इन्हें पकड़ते हैं और एक जीने पर बिठाकर इन्हें सीढ़ियों पर बिठाते हैं, वहां इन्हें मारते पीटते हैं, चप्पल से इनकी पिटाई करते हैं, जबरदस्ती जय श्री राम के नारे इनसे लगवाते हैं। देखो, खुशी की बात यह है कि ऐसे लोगों के साथ कार्रवाई होनी चाहिए। हाँ, रतलाम के माणक चौक इलाके का जो थाना है, उसके अंदर इनके खिलाफ FIR दर्ज हो चुकी है। एक्ट 296, 115, 126, 351, 196, इन धाराओं के तहत इन्हें FIR दर्ज कर ली गई और इनके खिलाफ कार्रवाई जो है वो पुलिस एक्शन ले रही है। बाकी 1-2 दिन में आपके सामने इसकी भी खबर सामने आ जाएगी, वीडियो आ जाएगी, माफी मांगता हुआ ये भी दिखाई देगा। अभी एक वीडियो आपने देखा था ना, एक लेडीज का। हाँ, उसमें कश्मीर के 2 लोग थे जो अपना कपड़े का व्यापार करने के लिए यहां पर आए थे। उन्हें लेकर वो लेडीज क्या बोलती है उन्हें, तुम यहां पर अपनी कोई भी कारोबार नहीं कर सकते, कपड़े नहीं बेच सकते, और अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हें जय श्री राम बोलना पड़ेगा। हाँ, उसके साथ भी यही हुआ था। उन्होंने भी बाद में माफी मांगी थी। ऐसे जितने भी लोग हैं, इन्हें अकल ठिकाने आती है, इन्हें पता चलता है अपनी औकात का, लेकिन बाद में तो इसके साथ भी यही होगा। लेकिन उसे लेकर आप ये जरूर सोच सकते हैं और मान सकते हैं कि लोगों की जहनियत, लोगों की सोच और उनकी मानसिकता कितनी गिर चुकी है। ऐसा थोड़ी ना धर्म फैलता है, ऐसा थोड़ी ना किसी को हिंदू बनाया जाता है, मुसलमान बनाया जाता है। जबरदस्ती किसी को तुम कोई धर्म नहीं बदलवा सकते। लेकिन इन लोगों की सोच और इनकी जहनियत बहुत गिर चुकी है। बाकी इसे लेकर अब आप लोग क्या कहना चाहते हैं, इस वीडियो को लेकर आपकी राय क्या है, कमेंट बॉक्स खुला हुआ, बिंदास होकर आप शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में। सो थैंक यू, धन्यवाद।